وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم فإن خير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. محترم حضرات، ماں و بہنوں، چھوٹے بچوں، اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ نے مجھے اور آپ کو اپنی زندگی میں ایک اور رمضان عطا کیا. وہ رمضان اب ختم ہونے کو ہے. اللہ سے ہماری دعا ہے کہ جب تک ہم شوال کا چاند دیکھ نہیں لیتے اللہ تعالیٰ ہماری زندگی میں برکت دے، اور اسی طرح کئی رمضان اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عطا فرمائے. آمین. سورۃ البقرہ آیت نمبر 185 میں نے آپ کے سامنے پڑھا، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں یرید اللہ بکم اليسر، اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتے ہیں. اللہ نہیں چاہتے کہ آپ کو کوئی پریشانی میں ڈالے، کوئی مشکل میں ڈالے، اللہ آپ کے لیے آسانی چاہتے ہیں. اسی لیے اللہ نے مہینے میں روزے ختم کر دیے. اللہ نے کہا ایام معدودہ، یہ تو چند دن ہیں، گنتی کے چند دن ہیں، بڑی تیزی کے ساتھ گزر گئے، پتہ بھی نہیں چلا. خوش نصیب بندے ہیں جنہوں نے اس موقع کو غنیمت سمجھا، تلاوت قرآن کر دیا، ذکر کر دیا، اعتکاف کی دولت سے بہرور ہو گئے، ہاں نمازوں کے ساتھ، جماعت کے ساتھ نمازوں کی پابندی کی، صدقہ و خیرات کر دیا، زکوٰۃ ادا کر دیا. ماشاءاللہ کتنے کتنے کام اس رمضان کے مہینے میں لوگوں نے کر دیے، بس اللہ کے مقرر بندوں میں شامل ہو رہے ہیں. یرید اللہ بکم اليسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تم کو تنگی میں ڈالنا نہیں چاہتا، آسانی چاہتا ہے، تنگی میں ڈالنا نہیں چاہتا. اور ساتھ ساتھ وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ، تاکہ تم عدت پوری کرو. رمضان کے مہینوں کی جو عدت ہے، کاؤنٹنگ ہے، وہ کاؤنٹنگ پوری کرو. تو اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا پہلی بار اچھی طرح ذہن نشین کر لیں، اس بات کو مائنڈ میں بٹھا لیں کہ تم عید اس دن مناؤ جس دن لوگ عید منائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، تمہاری عید اس دن ہے جس دن لوگ عید منائیں، تم عید اس دن عید مناؤ جب تم چاند دے. تو جب لوگ عید منائیں، یہاں لوکل میں عید ہو، وہی ہماری بھی عید ہو. ایسا نہیں ہوگا کہاں چاند دیکھا اور ہم عید منانے چلے. اب وہ کس نے فتوا دیا، کیا ان کے پاس دلائل ہیں، کیا وہ اللہ کے پاس جواب دیں گے، اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات پر عمل کرتے ہیں کہ تم اس دن عید مناؤ جس دن یہاں کے لوگ عید مناتے ہیں، اس دن روزہ رکھو جس دن یہاں کے لوگ روزہ رکھتے ہیں. وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، اور اللہ تعالیٰ کی تکبیر بیان کرو اس ہدایت پر جو اللہ نے تم کو نوازا. یہ جو ہدایت ملی ہے، اس ہدایت پر اللہ کی تکبیر بیان کرو، شاید کہ تم شکر گزار بندے بن جاؤ. سورۃ البقرہ آیت نمبر 185 یہ آیت ہے، ترجمے کے ساتھ آتا ہے. چونکہ کل ہم عید منانے جا رہے ہیں،
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के से मदीना आए तो उनकी बहुत सारी ईदें थी, मदीने के लोग बहुत सारे ईद मनाते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने तुम्हारे लिए दो ईदों को रखा, इन तमाम ईदों के बदल सिर्फ दो ईदें, ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा, ये दो ईदें हैं, इसके अलावा हमारे पास कोई ईद नहीं, कोई ईद नहीं है, ना तो कोई डे है, मदर डे, फादर डे, टीचर्स डे, हाँ, और उसके बाद बेहयाई का डे, फहश व फजूर का डे, बर्थडे, मौत का डे, ये सब हमारे पास नहीं। बर्थडे मनाओ तो फिर डेथ डे भी मनाना, नहीं एनिवर्सरी वो भी मना, ये सब हमारे पास नहीं। उसके बाद प्रॉफिट बर्थडे, मीलादुन्नबी, ईद मीलादुन्नबी, ये भी हमारे पास नहीं। मेरे नबी ने सिर्फ दो ही ईदें आपके पास रखी हैं, या तो ईद उल फित्र है या तो ईद उल अज़हा, दो ही ईदें हैं। इन ईदों में क्या होता था, हमेशा अल्लाह जुमे का जो वक्त हमारे पास है, चूँकि हम ईद मनाने जा रहे हैं, कोशिश करें कि ईद सुन्नत के मुताबिक हो, थोड़ा स्पेशल हम ईद हमारी ऐसी हो कि बड़ी सुन्नत के मुताबिक मेरे नबी ने जैसे जैसे बताया वैसे सुन्नत के मुताबिक हम ईद के मौके से समझें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद के दिन, ईद के दिन सुन्नत ये है कि आदमी गुस्ल करे। पहले तो मैंने बता दिया कि ईद उस दिन होगी जिस दिन लोग ईद मनाएं। आप अपने तौर से अलग ये नहीं कहेंगे कि आज मैं ईद मना लेता हूँ, अकेले ईद नहीं मनाते हैं, ईद लोगों के साथ मनाते हैं। बोला कि आप ईद के दिन गुस्ल करना, ईद के दिन गुस्ल करने के लिए कोई सही हदीस तो नहीं, कोई सही हदीस नहीं है, कोई ऐसी हदीस नहीं आई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद के दिन गुस्ल किया। लेकिन अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाहु अन्हुमा ईद के दिन गुस्ल करते थे, ईद के दिन गुस्ल करते थे। ज़ाहिर है अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाहु अन्हुमा सुन्नत के बड़े पाबंद थे, उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईद के दिन गुस्ल करते हुए देखा था, देखा होगा इसीलिए उन्होंने किया, और सारे सहाबा भी ईद के दिन गुस्ल करते थे। तो आप भी करेंगे, मैं भी करूँगा, ताकि सुन्नत के मुताबिक ये हो कि सहाबा जैसे अमल थे वैसे हम भी करें, इसलिए कि ईद का दिन पाक साफ होने का दिन है। वैसे मोमिन हमेशा पाक साफ रहता है, ईद के दिन गुस्ल करेगा और साथ साथ नए कपड़े पहनेगा, ईद का दिन है, मैदान में जा रहा है, नए कपड़े पहन के जा रहा है, अगर है नहीं है तो साफ धुले कपड़े आदमी पहने, लेकिन उन कपड़ों में ना आए जैसे आदमी आम कपड़ों में घरों में होता है, जैसे लोग नमाज के लिए भी आ जाते हैं, क्या मिले उपलब्ध अल्लाह के घर में आ गए, बोला कि खुदू जीनत इंद कुल्ली मस्जिद, आप मस्जिद में आ रहे हैं तो खूबसूरत कपड़ों में आए, अच्छे कपड़ों में आए, अल्लाह के सामने खड़े होने जा रहे हैं, अल्लाह ताला के बारगाह में खड़े होने जा रहे हैं, आपकी शक्ल सूरत जिस्म पाक हो, कपड़े अच्छे हों। कहा कि आदमी अच्छे खूबसूरत कपड़े पहन कर आए, अत्तजम्मु वत्तत्तय्यु, साथ साथ आदमी इत्र लगा कर आए, आपके पास इत्र है तो इत्र लगा कर आए और खूबसूरत बन कर आए। तो लेकिन औरतों के लिए हुक्म अलग है, औरतें भी आएंगी ईदगाह के लिए आएंगी हम बताएंगे, लेकिन वो जब आएंगी तो ज़ेब ज़ीनत का इजहार करे बगैर आएंगी, सीधी सादी आएंगी, और ऐसी जीनत लेकर नहीं आएंगी जो छुपाई ना जाए, अंदर ज़ेवर है ऊपर बुरखा पहन के आती है तो कोई बात नहीं, लेकिन कोई खुशबू लगा कर आए, बॉडी स्प्रे ऐसी जो खुशबू की चीज़ें होती हैं, औरतें वैसे नहीं आएंगी, सीधी सादी वो ईदगाह की तरफ आएंगी। तो हमने कहा कि एक आदमी गुस्ल करे, दूसरा आदमी अच्छे कपड़े पहने, खुशबू लगाए, और साथ साथ जब ईद की नमाज के लिए निकल रहा है तो तकबीर कहे, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। ईद की तकबीर के कई सेगे हैं, जो सेगा उसे याद है वो पढ़ता है। उलमा ने कहा कि शव्वाल का चांद देखने से लेकर ईदगाह में खतीब के मेंबर पर आने तक आप तकबीर कहते रहे। आप यकीन के साथ बोलिए कितने आप लोग तकबीर कहते हैं, आप अपने घरों में ईद के दिन आप जब चांद देख लेंगे तो आप तकबीर पढ़ते रहे, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। लेकिन औरतें आहिस्ता आवाज में अपने घर में पढ़ लेंगी, बुलंद आवाज से उनको बोलने की इजाज़त नहीं है, लेकिन मर्द तकबीर बोलेंगे,
الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. जैसे कहते हैं कि ईद की नमाज के लिए हम निकलेंगे तो एक रास्ते से जाएंगे, दूसरे रास्ते से वापस आएंगे, ताकि रास्ते की सारी चीज़ें हमको दुआएं दें कि ये लोग जा रहे हैं, ईदगाह करीब है तो चलकर जाना मुस्तहब है. ईदगाह अगर करीब होता है तो आप सवारी का इस्तेमाल ना करें, चलकर जाएं. अगर दूर पड़ता है तो आप सवार होकर भी जा सकते हैं, सवार होकर जा सकते हैं, चलकर जाना मुस्तहब है. आदमी तकबीर कहते हुए जा रहे और फिर इज्तिमाई शक्ल में वहाँ बैठ कर तकबीर कहता रहे. इसी से उलमा ने एक मसला ये भी मुस्तबत किया है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद की नमाज ईदगाह में पढ़ा, ईदगाह में पढ़ा. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मस्जिद छोड़ी है, मस्जिद नबी में नमाज पढ़ने का बहुत सवाब है, लेकिन अल्लाह के नबी ने ईद के हवाले से, ईद की मुनासबत से ईदगाह में जाकर नमाज पढ़ी, तो फिर हमको अपनी मस्जिद भी छोड़ना पड़ेगा. हाँ, हमारी मस्जिद बड़ी कितनी बड़ी क्यों ना हो, कितनी कुशादा क्यों ना हो, लेकिन नबी की सुन्नत यह है कि आप ईदगाह में जाके नमाज पढ़िए. मगर एक ही कोई उज्र हो, बाहर निकलने पर पाबंदी हो, जैसे कोविड के ज़माने में था, अल्लाह ताला सबके साथ खैर का मामला करे, या बारिश का ज़माना हो, ईदगाह तक आप जा नहीं पाते हो, तो आप तब मस्जिद में नमाज पढ़ सकते हैं, उसकी इजाज़त है. अगर ये सारे उज़ूर नहीं हैं तो आप ईदगाह ही में जाकर नमाज पढ़ेंगे. सारे लोग मैदान में खुले आसमान के नीचे बैठकर अल्लाह ताला से दुआ करेंगे, अल्लाह ताला से मुनाजात करेंगे. तो हदीस यही बताती है कौन कौन निकलेंगे. इसीलिए कहते हैं कि ईद की नमाज का हुक्म क्या है. बाज़ ने कहा कि सुन्नत है, बाज़ ने कुछ और कहा सुन्नत है, लेकिन सही बात यह है कि ईद की नमाज फ़र्ज आयन है. फ़र्ज आयन का मतलब हर आदमी पर फ़र्ज है जो ईद की नमाज के लिए जा सकता है, ईद की नमाज पढ़ सकता है, हर आदमी पर इंडिविजुअल फ़र्ज है, यह फ़र्ज आयन. इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे आतिया रज़ी अल्लाह की हदीस आती है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया घर में बैठी हुई कुंवारी औरतों को भी ईदगाह लाओ. देखा आपने, उम्मे आतिया रज़ी अल्लाह तआला की हदीस, ये हुक्म है अल्लाह के नबी का, हुक्म है कि वो औरतें जो कुंवारी हों, अपने घरों में मस्तूरात हों, छुपी रहती हों, उसे भी ईदगाह के लिए लाओ. वो औरतें जो मेंसेस में हों, हालत हैज में हों, उनको भी ईदगाह लाओ. वो सफ़ों में नहीं, आखिर में बैठेगी और वो दुआ, इमाम जब दुआ करेंगे तो आमीन कहेंगी और तकबीर कहेंगी. उलमा ने कहा इतनी ताकीद क्यों कहेगी. बाज़ लोग बोलते हैं नहीं नहीं, इतना सुबह हमारी औरतें नहीं आ सकती. लोग ऐसे बोलते, अरे अल्लाह के नबी कह रहे हैं कि तुम अपनी औरतों को ईदगाह में लाओ, तुम अपनी औरतों को ईदगाह में लाओ. औरत मतलब है वो तुम्हारी बीवी है, तुम्हें इख्तियार है कि उससे कहें कि चलिए मोहतरमा हमने रमज़ान भर इबादत किया, चलिए ईदगाह चल के नमाज पढ़ते. वो आपकी बेटी है, आपको इख्तियार है कि उसे निकालें, उसे ईदगाह की तरफ ले जाएं. अब उसके लिए हीले बहाने बोलता नहीं, इतना सुबह हमारे घर की औरतें नहीं उठती. अरे जो औरत सहरी के लिए 4 बजे उठ सकती थी, रमज़ान भर उस औरत ने तुम्हारे लिए सहरी का खाना बनाया, क्या वो ईद की नमाज के लिए नहीं उठेगी. ये बहाना करते हो, बहाना बनाते हो, औरतों को बोरे जाते हो. औरतें उतनी कमज़ोर ईमान वाले नहीं, ये तुम्हारा ईमान है कि ले जाने में तुमको सुस्ती है. मैं के बाइक पे बढ़ शाम से चल जाऊँगा, कहाँ ये सब फैमिली को ले जाना सब, ये सरदर्द हमारी. अरे जाओ मैदानों में, जाओ ईद के मैदान में, जाओ ईदगाह में, जाओ बीवी बच्चों को ले जाओ, बच्चे आमीन बोलेंगे, तुम्हारी औरतें आमीन बोलेंगी, अल्लाह की रहमत से तुम्हारा घर भर जाएगा, तुम्हारा घर भर जाएगा, रहमत के खजाने तुम्हारे घरों पर नाजिल होंगे जब सुन्नत के मुताबिक तुम अमल करो. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी पाबंदी के साथ ये बात क्यों कही कि घर में बैठी मस्तूरात कुंवारी औरतों को भी निकालो. यहाँ तक अल्लाह के नबी ने कहा अगर किसी औरत के पास चादर नहीं है तो अपनी बहन की चादर में छुप कर जाए. सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या ताकीदी बात है.
हम हीले बहाने ढूंढते हैं, हम चाहते हैं हम फ्री, हम हमेशा फ्री रहे, बीवी बच्चों का सरदर्द नहीं चाहिए, कोई टेंशन नहीं चाहिए, अपने दोस्तों के साथ गप्पे उड़ाएंगे, मजाक करेंगे, ये टेंशन नहीं लेंगे। अरे यही तो जन्नत है, बीवी बच्चे ही तो जन्नत हैं, उनको साथ रखो, उनके साथ जब तुम आमीन आमीन कहोगे तो पूरी आपका सारा खानदान आमीन कहेगा, अल्लाह ताला की रहमत जोश में आएगी, तुम्हारी बीमारियां, तुम्हारी बलाएं, तुम्हारे कर्ज, तुम्हारी मुसीबतें सारी सारी ख़त्म हो जाएंगी। सुन्नत के मुताबिक ईद की नमाज़ अदा करने की कोशिश करो। दोस्तों अजीज़ों, माँ और बहनों, ईद की नमाज़ के लिए जब जाते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ खजूर, सूखे खजूर खा के निकलते थे, ये ईद उल फितर का हुक्म है। ईद उल अज़हा में ईद की नमाज़ के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ खाते थे, और ईद की नमाज़ में जब जाएंगे तो ईद में पहले नमाज पढ़ी जाएगी ईद की 2 रकात, फिर खुतबा दिया जाएगा, और ईद की नमाज़ में 7 और 5 तकबीर ज़वाइल होंगी, और किसी की नमाज अगर मिस हो जाती है, 1 रकात मिस हो जाती है, तो जैसे ईद की नमाज इमाम साहब पढ़ाते हैं वैसे ही वो 1 रकात मुकम्मल कर लें, 1 रकात मुकम्मल कर लें। अगर किसी वजह से कोई औरत या मर्द ईदगाह जा नहीं सके, आयन वक्त पर तबीयत बिगड़ गई, अल्लाह करे सब को सेहत दे, वो अपने घर में अकेले ही 2 रकात जैसे ईद की नमाज पढ़ते हैं वैसे अदा कर लेंगे, यही सुन्नत है, आदमी वैसे ईद की नमाज अदा कर ले। दोस्तों अजीज़ों, माँ और बहनों, ये ईद है, खुशी का दिन है, और इस दिन के लिए मैं कहूँगा ईद के दिन भेदभाव न करें। जब आप देने पर आते हैं, मैं अपनों को दूँ, गैर को न दूँ, ये अपना है, ये मुसलमान है, ये गैर मुस्लिम, ना ना, आज का दिन तो जौद व सखा का दिन है, दरिया बहा देने का दिन है, जो आपसे हो सका, जो सामने आया मुस्तहिक उसे खैरात करें, उसे खैरात करें, ये न देखें कि अपना है कि गैर, सारों को दें, अल्लाह ताला कबूल करते हैं और खैरात करें, और ये दिन खुशी का दिन होता है। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब ईद का दिन आता तो हबशी लोग करतब दिखाया करते थे, यानी जैसे कूदना, जंप करना, ऐसे जो स्पोर्ट्स जैसे होते हैं, ये सारे दिखाया करते थे, और मुझे ख्वाहिश थी कि मैं भी लेती, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में जाती, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठते, मैं पीछे खड़े होकर आपकी आड़ में मैं भी देखती, जब तक मैं देख कर थक न जाती, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं कहती कि चलिए चलना है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे वहाँ से नहीं लाते। तो ईद का दिन खुशी का दिन है, खेल कूद का दिन है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद के दिन अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मौजूद हैं, और 2 अंसार की बच्चियां नशीद गा रही हैं और तारीफ भी कह रही हैं, तो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने मना किया, क्या कह रही हो तुम लोग, कैसे नशीद गा रहे हो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अबू बकर उनको गाने दो, उनको नशीद गाने दो, कहा कि ये खुशी का दिन है, हर कौम के लिए खुशी का दिन है, और ये हमारे लिए खुशी का दिन है। दोस्तों अजीज़ों, इस खुशी के दिन में आदमी को हमेशा सुन्नत का लिहाज करना चाहिए, सुन्नत के मुताबिक आदमी तकबीर कहे, सुन्नत के मुताबिक जाए, अच्छे कपड़े पहने, लेकिन इस सुन्नत वाले दिन में, खुशी के दिन में कुछ मुनकरात भी होते हैं, मुनकरात के माने बुराइयाँ हैं। आदमी ईद की नमाज पढ़ के आता है खुशी में, जिसे चाहे मुसाफा करता है, मुसाफा मर्दों से कर सकते हैं, औरतें हैं, भाभी है, मुसाफा नहीं कर सकते आप, भाभी से मुसाफा नहीं कर सकते, माँ से कर सकते हैं, ईद का दिन कुछ भी करो नहीं चलता, अरे ईद का दिन है, लेकिन हलाल हराम अपनी जगह, अल हलाल उबैन वल हराम उबैन, हलाल वादे है, हराम वादे है, आप ऐसा नहीं कर सकते। कितने ऐसे लोगों को हमने देखा कि ईद के दिन औरतों को मस्जिद में आने से मना करेंगे, वहाँ तो गुज़श्ते साल हमने देखा बोर्ड भी लिख के लगाया था कि औरतें नहीं आएँ ईदगाह में, औरतें ना आएँ। हम उनसे ख्वाहिश करते हैं कि ज़रा हमारी गली में आके देखो, ईद की नमाज के बाद इस थिएटर के पास आके देखो, तुम सही जगह औरतों को नहीं लाते हो तो औरतें यहाँ आती हैं, ये जो शैतान का घर यहाँ है, यहाँ आकर देखो, तुम्हारी अक्ल के ताले खुलेंगे,
अकल अकल समझो, औरतों को कहाँ से कहाँ ले जा रहे हो। अगर तुम अल्लाह के दीन पर नहीं लाओगे, नेकी की तरफ नहीं बुलाओगे, सही सही डिगर पर औरतों को नहीं दे जाओगे, तो ये तुम्हारी मुसलमान औरतें हैं थिएटर के क्यू में खड़ी हैं। आपने भी देखा होगा, अगर मेरी आंखें गलत नहीं कहती, मैंने देखा, आपने भी देखा होगा, ये नतीजा है। अल्लाह अल्लाह, जितने मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, मैं सारे भाइयों बहनों से कहूँगा, इस बात का ख्याल रखें कि आपके ख़ानदान में ऐसी कोई नाफरमान औरत ना हो जो ऐसे दिन में अल्लाह ताला लोगों को अजर बांट रहे हों और वो थिएटर की लाइन में खड़ी हो। अगर उस लाइन में उसकी मौत आ जाए तो क्या लोग कहेंगे, अरे फला खानदान की औरत थिएटर की लाइन में मर गई। दोस्तों अजीजों, यही काम हमारे करने के, आप अल्लाह अल्लाह कर लें, ईद के दिन आप नए कपड़े पहन लें, ईद के दिन आप सब काम कर लें, लेकिन एक मुसलमान औरत इस तरह का काम करती है या मर्द ऐसे काम करते हैं, कहा कि खुशी का दिन, खुशी का दिन मुनकरात बुराई करने का दिन नहीं। अल्लाह तबारक व तआला को गुस्सा आता है, महीना भर नेक बंदे इबादत कर रहे हैं, अजर लेने के लिए ईदगाह चले हैं, अल्लाह ताला की तकबीर तस्बीह तहमीद बयान कर रहे हैं और ये मासियत के अड्डों पे खड़े हैं। और तो ये नतीजा है हमारा कि हमने औरतों को मस्जिदों से दूर किया, ईदगाहों से दूर किया, उसका नतीजा आज आंखों से हम लोग देख रहे हैं। बहरहाल इसी तरह एक और चीज़ जो ईद के दिन को देखने को मिलती है, वो कब्रिस्तान जाना है। ज़रूरी नहीं कब्रिस्तान आप कभी भी जा सकते हैं, ख़ास उस दिन जाना, कहना कि नहीं हम हमारे बड़ों को हम सलाम करने जाते हैं, क्या बड़े इंतज़ार कर रहे हैं कि ईद के दिन आप आएंगे। आप कहा कि कब्रिस्तान, अल्लाह के नबी सा फरमाया कि तुम खबरों की ज़्यारत करो, फ़इन्नहा तुज़क्किरुल आखिरा, कब्र की ज़्यारत आखिरत की याद दिलाती। अगर आदमी वहाँ से गुजर रहा है तो आदमी सलाम कर ले सकता, अस्सलामु अलैकुम या अहले कुबूर अंतुम सलफना व नहनु बिल अथर, लेकिन बिलखसूस उस नीयत से वहाँ जाए और ईद के दिन जाए, ये चीज़ गलत है। हाँ अलबत्त आप दुआ कर सकते हैं, اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات, अपने माँ बाप के लिए رب ارحمهما كما ربياني صغيرا, अपने माँ बाप के लिए अपने जो लोग गुजर चुके हैं उनके लिए आप दुआ कर सकते हैं। लेकिन कब्रिस्तान जाना और ये समझना कि जिस सुबह ईद है उस रात को जागा जाए, ऐसा भी लोग बोलते, इस तरह की कोई हदीस हमारे पास नहीं। दोस्तों अजीज़ों, ये चंद मसाइल थे, अहकाम थे जो ईद के ताल्लुक से मैंने आपके सामने कही। तो ईद का दिन खुशियों का दिन, खुशी बांटने का दिन है, अच्छा खाने और खिलाने का दिन है, अच्छा पहनने का दिन है, भेदभाव करने का दिन नहीं है कि ये मुसलमान है ये गैर मुस्लिम है। ईद का दिन ही तो है जिसका इंतज़ार मुसलमानों से ज़्यादा गैर मुस्लिम करते हैं, फ़ुक़रा और मसाकीन करते हैं। हमारे पास ईद का दिन ये तौहीद की मिसाल होती है कि हम अल्लाह अकबर से ईद का दिन शुरू करते हैं, हम उन फ़कीरों के लिए हम सदक़ा व खैरात भी करते हैं, सदक़ा व खैरात करते हैं, इसमें कोई फ़र्क नहीं होना चाहिए। इसी तरह एक और चीज़ जो मुझे अपने भाइयों को बतानी थी कि ईद के अहकाम में ईद से पहले सदक़ा फ़ित्र है, जिसे हम फितरा कहते हैं, फितरा भी कहते हैं, सदक़ा फ़ित्र कहते हैं, कि ईद से पहले सदक़ा फ़ित्र वाजिब है। सदक़ा फ़ित्र क्यों दिया जाता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके दो रीज़न बताए। पहला रीज़न बताया कि ये अल्लग़ व रफ़, रोज़े की हालत में जो लग बेकार बातें हो जाती हैं ये उसका इसको धो देता है, आप सदक़ा फ़ित्र देते हैं तो उसको धो देता है। दूसरा रीज़न ये बताया गया कि ये उस दिन ईद के दिन मिस्कीनों के खाने का इंतज़ाम हो जाता है, जो फ़कीर होते हैं उनको खाना मिल जाता है, वो उस दिन भी सवाल करने से बच जाते हैं, लोगों के सामने भीख मांगने से बच जाते हैं, मांगने वाले तो हमेशा मांगते हैं, लेकिन हदीस में ये दो रीज़न बताए गए। सदक़ा फ़ित्र, सदक़ा फ़ित्र कौन देगा, किसके ऊपर वाजिब है, जैसे ज़कात है, ज़कात के लिए आप कहेंगे कि 85 ग्राम सोना, 525 ग्राम सिल्वर अगर आपके पास है या उतना कैश है तो आपको ज़कात देना पड़ेगा, अगर एक साल उस पर गुजर जाए। अगर आपने ज़मीन ली है, वो ज़मीन कमर्शियल पर्पज़ पे ली है, तो वो ज़मीन साल भर में आप उसका भी
ज़कात देंगे। अगर घर बनाने के लिए लिया है लेकिन ऐसी ज़मीन ली आपने अभी तक डिसाइड नहीं किया है कि उस पर क्या करेंगे, तब भी आप पर ज़कात नहीं है, ठीक है। लेकिन सदक़ा फितर के लिए ऐसा ही कोई निसाब है कि इतना माल अगर हो तो सदक़ा फितर दे, ऐसा हरगिज़ नहीं है। गौर से सुने, हर मुसलमान मर्द हो, औरत हो, बूढ़ा हो, बच्चा हो, सब पर सदक़ा फितर देना। समझ में आई बात? अगर आपके फैमिली में 18 मेंबर हैं, 15 मेंबर हैं, तो हर एक की तरफ से सदक़ा फितर देना है, किसी को एग्जम्पशन नहीं। यहाँ तक के लोगों ने कहा कि पेट में भी अगर बच्चा है तो उनकी तरफ से भी हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दिया है, जिसे जनीन कहते हैं, लेकिन वाजिब है। इसलिए कि हदीफ में जो बात बताई गई, मिन कबीरिन वसगीरिन वदकरिन वउन्था, छोटे से, बड़े से, औरत से, मर्द से, यानी आज़ाद से, गुलाम से, सब के ऊपर सदक़ा फितर, कितनी बड़ी चीज़ है। ठीक है, सदक़ा फितर कितना माल है तो आप देंगे, कितना माल आपके पास होना चाहिए सदक़ा फितर देने के लिए? 1 लाख, 2 लाख, 4 लाख बोला नहीं। ईद के दिन आपके पास 3 किलो खाने से ज़्यादा खाना है, या आपके पास इतना बैलेंस है, 3 किलो खाने से ज़्यादा बैंक बैलेंस है, आपकी जेब में उतने पैसे हैं जिसमें 3 किलो से ज़्यादा है, आपको सदक़ा फितर देना पड़ेगा। हमारे पास तो 30 लाख किलो का खाना भी होता है, अल्लाह ने इतना मुसलमानों को दिया है, इतने ख़जाने अल्लाह ने हमारे पास भरे हैं, कोई बात नहीं। तो 3 किलो से ज़ायद, 3 kg से ज़्यादा, शेख इब्ने बाज़ रहिमहुल्लाह ने एक साल की ही कीमत लगाई, कहा उससे ज़्यादा राशन अगर आपके पास है तो आप सदक़े फितर दें। यहाँ तक कहा कि अगर कोई फ़कीर सदक़े फितर लेता है, उसके पास 2-3 फितरे जमा हो गए, तो उन्हें भी क्या करना, वो भी सदक़े फितर देना, इसलिए कि उसके पास भी क्या हो गया, ज़्यादा क्वांटिटी आ गई। तो इतना नाजुक मसला सदक़े फितर का है। तो अब आपकी समझ में आ गया होगा कि आपके ऊपर सदक़े फितर है, आप दे दिए भी होंगे, ठीक है। इसे कब देना है, कब सदक़े फितर देना है, तो उलमा ने कहा कि इसके 2 अवकात हैं, 2 टाइम, एक फजीलत का टाइम, एक रुख्सत का टाइम। फजीलत का टाइम कब से है, अच्छा टाइम, फेवरेट टाइम, कहा कि शव्वाल का चांद देखने से लेकर ईद की नमाज को जाने तक, या ईदगाह में जब आप जाएंगे, जैसे हम लोग मदीने में देखते थे, मस्जिद नबवी में जाते जाते लोग वहाँ चावल बेचते थे, लोग ऐसे एक साथ तोल के देता था, वो थैली में लेके, गरीब वहीं रहते थे, वो शनाखिता और बहुत सारे गरीब होते थे, वो ले लेते थे, तो वहीं देख के लोग चले जाते थे। तो फजीलत का टाइम शव्वाल का चांद देखने से लेकर ईद की नमाज को जाने तक आप सदक़े फितर दें। रुख्सत का टाइम क्या है, कोई दूर आपके गांव में है, कड़पा में, कोई मतूर में, कहीं और जगह में, मैं कड़पा इसलिए कह रहा हूँ, हमारे पूरे अक्सर रिश्तेदार सुखदी रहते थे कड़पा में, इधर उधर रहते हैं, कहा कि अगर उनको आप भेजना चाहते हैं तो कहा कि आप 2 दिन पहले भेज सकते हैं, 3 दिन पहले भेज सकते हैं। क्यों ऐसी बात कही गई, आपने हदीस भी सुना होगा अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की, जहाँ एक शैतान चोर बनकर आया था सदक़े फितर का माल चुराने के लिए, बाद में उसने बताया कि भाई आयतुल कुर्सी आप पढ़ लें, अल्लाह ताला शैतान से आप बच जाएं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, शैतान झूठा ज़रूर है लेकिन इस मामले में वो सच्चा है, ये जो उसने आयतुल कुर्सी बताई है वो तो सच्चा है। तो 3 दिन पहले तक दे सकते हैं, उससे पहले देने का 3 दिन पहले सदक़े फितर दे सकते हैं। आपने महसूस किया होगा सदक़े फितर, ईदुल फितर, ये अल-फितर का जो कनेक्शन है वो ईद से, सदक़े फितर का ताल्लुक ईद से, तो ईद से, ईद के दिन या ईद से 2 दिन पहले, 3 दिन पहले सदक़े फितर आप दे सकते हैं, उससे पहले देने का हमारे पास ये नहीं है। तो ठीक है, तो इसमें आप क्या दे सकते हैं, सदक़े फितर में आप क्या दे सकते हैं? कहा कि आपकी जो बेसिक ग़िज़ा है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में किशमिश, जौ, गेहूँ और इसी तरह पनीर, ऐसे बहुत सारी चीज़ें थी जो उस ज़माने में दी जाती थी, वहाँ वो लोग खाते थे,
वो एक बेसिक फूड था उनके पास। हमारे पास जो बेसिक फूड है वो चावल है, हम लोग चावल ही खाते हैं। चावल के बिना तो हमारा खाना ही नहीं होता, कितना रोटी खा ले हम, उतने चावल चाहिए। तो आदमी चावल दे सकता है, चावल दे सकता है। तो अब ये उलमा के बीच में इख्तलाफ है कि फितरा आप कैश देंगे या अनाज देंगे। तो आप अच्छी तरह सुन लें, इमाम शाफ़ी रहमहुल्लाह, इमाम मालिक रहमहुल्लाह, इमाम अहमद रहमहुल्लाह, तीनों ने कहा कि आपको अनाज ही देना पड़ेगा। मेरे नबी ने अपनी ज़िंदगी में कभी पैसा नहीं दिया, उस ज़माने में पैसे का रिवाज था, अगर चाहते तो नबी देते, लेकिन नबी ने नहीं दिया। सिर्फ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अनाज ही दिया। तो तीनों अइम्मा ने कहा कि अनाज देंगे तो काफ़ी हो जाए, नहीं चलेगा, लेकिन बाज़ उलमा ने कहा कि नहीं चल जाएगा, लेकिन सुन्नत के मुताबिक आपने नहीं किया। इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह उन्होंने कहा कि आप कैश भी दे सकते हैं, पैसा भी दे सकते हैं। तो बाज़ उलमा ने ये डाउट क्रिएट किया, बोला कि अगर हम किसी को अनाज देते हैं, किसी के पास बहुत सारा चावल आ जाता है, तो वो चावल वो लोग चावल वाले को कम कीमत पर बेच देते हैं, फिर उससे पैसा ले लेते हैं, तो इससे उसका लॉस होगा। तो तमाम बिन्ना में शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने, दूसरे उलमा ने जवाब दिया, अच्छी बात है, ऐसे वो ताजिर बन जाएगा, चावल बेच बेच के ताजिर बन जाएगा, कोई बात नहीं है। लेकिन सिर्फ इस डाउट की वजह से हम क्या नहीं कर सकते हैं, इस चीज़ को बदल नहीं सकते हैं कि नहीं पैसे ही दे दीजिए, अनाज मत दीजिए, ऐसा नहीं बदल सकते हैं। जबकि तीनों इमामों ने कहा कि आप अनाज ही दे सकते हैं और पैसे नहीं दे सकते हैं। लेकिन बस उलमा हैं, उलमा सलफ़ हमारे हदीस उलमा ने भी कहा, जैसे शेख महफूज रहमान फैजी साहब हैं और उज़ैर शम्स जुहादी में इनका इंतकाल, वो भी बड़े मुहद्दिस हैं, मुहद्दिस असर हैं। इन लोगों ने कहा कि नहीं आदमी दे सकता है, कैश दे सकता है, लेकिन आदमी कोशिश करे कि सुन्नत के मुताबिक जाना चाहता है तो आदमी अनाज ही दे। अब अनाज लेते नहीं हैं तो मतलब ये कि वो फ़कीर नहीं, अगर कोई अनाज लेते नहीं हैं तो मतलब क्या है, वो मोहताज नहीं। अरे भूखी को क्या चाहिए, दो रोटी, गेहूँ की हो या मैदे आटे की हो, भूखी की तो रोटी चाहिए, तो उसे रोटी चाहिए। तो आदमी कोशिश करे कि सदक़े फ़ित्र जितना जल्द हो सके आप अदा करें। बहुत सारे ऐसे हैं ईद के मैदान में पहुंच जाते हैं, उनको याद आता है कि हमने सदक़े फ़ित्र नहीं दिया। ठीक है, सदक़े फ़ित्र हर उस आदमी की तरफ से भी दिया जाता है जो रोज़ा नहीं रहता। आप बोलेंगे नहीं, सदक़े फ़ित्र रोज़े में जो लब रफ्स होता है उसे मिटाने के लिए दिया जाता, मैंने रोज़ा ही नहीं रखा। बोला कि आप रोज़ा रखें ना रखें, आपकी तरफ से भी सदक़े फ़ित्र दिया जाएगा। यहाँ तक उलमा ने कहा वलो इन्ना इमरात वलो अन्ना इमरातन, अगर कोई औरत पूरा महीना रमजान का निफास की हालत में रही, उसके तरफ से भी सदक़े फ़ित्र, उसके तरफ से भी सदक़े फ़ित्र अदा किया जाएगा। दोस्तों, अजीज़ों, माँ और बहनों, ये अहकाम थे जो मैंने आपके सामने बयान किए हैं। कोशिश करें अहकाम के मुताबिक अमल करें। जैसे मैंने एक चीज़ की तरफ आपको फोकस किया था, ध्यान दिलाया था कि अपने बच्चों के साथ ईदगाहें, अपने औरतों और ख़वातीन के साथ ईदगाहें हीले बहाने न बनाएं। हमारी औरतें माशाल्लाह बहुत दीनदार, बहुत मजबूत ईमान वाली हैं, उनको मालूम है कि जो औरत सहरी के लिए बहुत पहले जाग जाती है वो ईद की नमाज़ में आने में सुस्ती न करेगी। हम ऐसा दोहरा गुना लेते हैं, एक तो हमारी सुस्ती, दूसरा बहाना इल्ज़ाम औरतों पर डालते हैं। तो मैं ख़वातीन से भी गुजारिश करूँगा कि मेरे नबी ने कहा है कि आप ईदगाह की तरफ निकलें, किस हालत में भी हो आप ईदगाह की तरफ निकलें, एक बड़े ग्राउंड में, इज्तिमाई शक्ल में। हम सब अल्लाह के बारगाह में आमीन कहें, अल्लाह हम सब पर रहम फरमाए, अल्लाह हमारी ज़िंदगियों को बदल दे, अल्लाह हमारी ज़िंदगियों में रहमत, खैरात, बरकात, शिफा अल्लाह ताला हम सब की ज़िंदगी में अता फरमाए, यही सब की ख्वाहिश है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला हम सब की इबादतों को जो रमज़ान में हमने बचा लाए हैं, इन इबादतों को अल्लाह सुबहानहु व तआला शरफ़ कबूलियत दे। ऐ इलाहुल आलमीन, हमें जितने लोग यहाँ मौजूद हैं सबकी दुआओं को कबूल फरमा। या अल्लाह, हमें जो बीमार हैं उन्हें शिफाए कुल्ली अता फरमा, शिफाए आजिला अता फरमा,
या अल्लाह हमारे जो लोग दुनिया से जा चुके हैं उनके खबरों को नूर से भर दे, या अल्लाह उनकी खबरों को नूर से भर दे, उनकी खबरों को जन्नत का टुकड़ा बना दे, या अल्लाह उनके खबरों में जन्नत की खिड़कियाँ खोल दे, या अल्लाह उनकी खबरों में जन्नत का बिस्तर बिछा दे, या अल्लाह हम सब पर रहम फरमा, या अल्लाह हम तमाम को कलिमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह पर मौत अता फरमा, या अल्लाह जब तक हम जिंदा रहें सही अकीदे को लेकर जिंदा रहें, या अल्लाह जब तू उठा ले तो तौफ़नी मुस्लिमों वालहिनी बिस्साहिन, इस्लाम की हालत में हमको उठा ले। ऐ इलाहुल आलमीन, रमज़ान की ये खुशियाँ हमें मिली हैं, लेकिन दुनिया के कोने कोने में, फ़लस्तीन में और सोमालिया में जहाँ गुरबत है, मफलूकुल हाली है, इतने ऐसे लोग हैं। दोस्तों अज़ीज़ो, मैं आप लोगों से कहता हूँ, मैं पेट भर के खा लूँ अच्छी बात है, कोशिश कीजिए। बहुत सारे गरीब भी हैं, अगर उनके लिए आपकी तरफ से कोई किट मिल जाता है, हाँ, अगर वो खुशी मना लेते हैं तो बहुत बड़ी बात है। इससे भी बदतर लोग दुनिया में मौजूद हैं। आपने कल की रिपोर्ट पढ़ी होगी यमन में कल का न्यूज़ आपने पढ़ा होगा, खैरात बांटने के लिए लोगों को बुलाया गया और इतना वहाँ एक दूसरे को धक्कम पेन हुई कि 80 आदमी मर गए। हाँ, अल्लाह अकबर, पेट का भूख मिटाने के लिए लोग पहुँचे हैं, जान निकल गई, सुभान अल्लाह, जान निकल गई, जान से हाथ धोना पड़ा, 80 आदमी। अल्लाह ने वैसी आजमाइश तो आपको नहीं डाली ना, आप लोग में खा रहे ना, कितनी चीज़ें खा रहे हैं, कितने डिशेस खा रहे हैं, कोशिश कीजिए आपके आसपास जो गरीब हैं, फ़ुक़रा हैं, मसाकीन हैं, मोहताज हैं, उनको भी आप खुशियों में शरीक करें। अपने तरफ से कोई किट का इंतज़ाम कर दीजिए, बांटने वाले हैं बांट रहे हैं, आपकी गरीब गुरबा के लिए बांट रहे हैं, आप इंतज़ाम कीजिए ताकि हम सब खुशियों में शरीक हों। وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا, मिस्कीन को खाना खिलाना है बहुत बड़ी इबादत है, बहुत बड़ी इबादत है किसी का पेट भरना। इसको लेकर मैं कहता हूँ कि आप इस ईद के मौके से कोशिश कीजिए कि आपके पास आसपास कोई गरीब भूखा पेट न सोए। अल्लाह ताला हम सबको ये तौफीक दे, अल्लाह ताला हम सब की दुआओं को कबूल फरमाए, आमीन। इन अल्लाह मलाइकातुहु यसल्लून अला नबी या अय्युहल लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लम तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आली मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आली मुहम्मद कमा